ये लड़के भी ना भगवान की कितनी खूबसूरत रचना है। ना कोई मेकअप, ना कोई टचअप, ना कोई लिपस्टिक, ना कोई काजल, फिर भी परफेक्ट लुक। इनके दिल में कितना भी दर्द तकलीफ कुछ भी क्यों ना हो, ये किसी के सामने बयां नहीं करते। ये बाहर से हमेशा हिम्मत देते हैं, भले ही अंदर से कितने ही टूटे हुए हैं। पर कभी कभी हम इन्हें समझने में गलती कर देते हैं यार। प्लीज़ बॉयज़ को समझो, इनके भी फीलिंग्स होती है यार। ऐसा नहीं होता है कि हम इन्हें हर्ट करेंगे, इन्हें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता।